भारत में छींकने को शुभ या अशुभ दोनों रूपों में देखा जाता है। घर से बाहर निकलते समय छींक को अशुभ माना जाता है, लेकिन कुछ लोग इसे सौभाग्य का संकेत भी मानते हैं। जापान में मान्यता है कि अगर कोई आपके बारे में बात कर रहा है तो आपको छींक आ सकती है। अरब देशों में छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाता है, जिसका अर्थ है ईश्वर का शुक्रिया। यूरोप में प्राचीन समय में माना जाता था कि छींकने से आत्मा शरीर से बाहर निकल सकती है, इसलिए ब्लेस यू कहा जाता है।